ये अपना रेस्टमेट का एस्ट्रल 150 वेंटिलेटर है। नॉर्मली इसे हम ट्रांसपोर्ट वेंटिलेटर भी बोलते हैं, क्योंकि इसका साइज ही बहुत ही कॉम्पैक्ट होता है। साथ में अपना वेंटिलेटर का स्टैंड है, इसको हम ट्रॉली बोलते हैं। वेंटिलेटर ट्रॉली के साथ है जो कैस्टर व्हील्स के साथ है। कैस्टर व्हील्स का हम देख सकते हैं, जो लॉक भी अवेलेबल है, जो आप इसमें वेंटिलेटर के मूवमेंट को लॉक कर सकते हैं। ये अपना पेशेंट सर्किट लगाने के लिए आर्म है। यहाँ पे आराम से आप पेशेंट सर्किट को डाल करके आर्टिकुलेटिंग आर्म है, यानी शाम को आप ऊपर नीचे जिस हिसाब से एडजस्ट करना चाहते हैं कर सकते हैं। ये अपना कैरी बैग है, ये कैरी बैग के साथ वेंटिलेटर आता है। इसे आराम से आप इस वेंटिलेटर को रख के कैरी कर सकते हैं फ्रॉम वन प्लेस टू अनदर। इसके अलावा ये अपना पावर सप्लाई के लिए पावर एडाप्टर है, 90 वाट का पावर एडाप्टर है, 90 वाट पावर एडाप्टर। यहाँ आप देख सकते हैं पीछे की तरफ ये पावर सप्लाई ये है। यहाँ पर आप पावर सप्लाई के लिए जैसे ही पुश करेंगे हमारा बैटरी चार्ज होना शुरू हो जाएगा, या आप एसी पे इसे यूज कर सकते हैं। इसके अलावा यहाँ आप देखेंगे यूएसबी लैन कनेक्शन है, यूएसबी पोर्ट है, साथ में SpO2 कनेक्ट करने का भी ऑप्शन आपको यहाँ पे दे रखा है। ये अपना ऑक्सीजन इनपुट करने के लिए यहाँ एक हल्का सा बटन है, इसे जब पुश करेंगे तो ऑक्सीजन इनपुट का ये पॉइंट बाहर आ जाएगा। यहाँ पे आप नॉर्मल पीएमओ ये लाइन लगा के ऑक्सीजन लाइन लगा के इसमें यहाँ पे ऑक्सीजन सप्लाई दे सकते हैं। 30 लीटर पर मिनट का मैक्सिमम ऑक्सीजन सप्लाई आप इससे इनपुट में दे सकते हैं। ये अपना फ़िल्टर है, इसको इस तरीके से खोलेंगे तो ये फ़िल्टर बाहर की तरफ आ जाएगा। इस फ़िल्टर को फिर इस तरीके से खोल के साफ़ करके वापस इसमें डाल के आप इसे यहाँ लगा सकते हैं। ये अपना बेसिक सेटअप्स है। इसके अलावा आप यहाँ देख सकते हैं पेशेंट कनेक्ट करने के लिए आउटपुट से ये अपना इनहेलेशन का और ये अपना एक्सहेलेशन का पॉइंट है। यहाँ से पेशेंट को सांस जाएगा और यहाँ से पेशेंट जो सांस छोड़ेगा वो मशीन को इनपुट जाएगा, जहाँ से हम बाकी रीडिंग्स ले पाएंगे। यहाँ पीछे की तरफ आप देखेंगे ये ग्रीन कलर का पावर स्विच है। इस पावर स्विच को जैसे ही हम प्रेस करेंगे हल्का सा, हमारा मशीन ऑन हो जाएगा। देखिए हमारा मशीन ऑन हो गया है। यहाँ पे आप देखेंगे बैटरी चार्जिंग का ऑप्शन है। ये बैटरी पर जब चलेगा उसके इसमें होगा, जैसे मैंने एसी सप्लाई को इससे डिस्कनेक्ट कर दूँगा, ये हमारा बैटरी पे चल रहा है वो ऑप्शन शुरू हो जाएगा। साथ में ये ब्लिंक करने लगेगा, यूजिंग इंटरनल बैटरी का यहाँ पे पॉपअप आ जाएगा। फिर जैसे हम एसी सप्लाई ऑन करेंगे, यहाँ एसी से चार्जर है वो यूजिंग मेंस पावर आ गया, एसी से चार्जर वो चीज़ें यहाँ इंडिकेट करने लगेंगी। ये यहाँ पे भी स्क्रीन लॉक है, इस चीज़ को दर्शा रहा है। स्क्रीन अनलॉक करने के लिए यहाँ से हम प्रेस करेंगे तो स्क्रीन अनलॉक हो जाएगा। बेसिक इंट्रो अभी हम देखेंगे। मशीन देख सकते हैं ये अपने पेशेंट सर्किट है जो कि वाटर ट्रैप के साथ है। यहाँ से पेशेंट को आप इंट्यूबेट करके या बाकी मास्क के थ्रू जिस तरीके से आप पेशेंट को वेंटिलेट करना चाहेंगे वो पेशेंट को वेंटिलेट कर सकते हैं। वेंटिलेशन स्टार्ट करने के लिए यहाँ स्टार्ट वेंटिलेशन का ऑप्शन है, इसे आपको प्रेस करना है और वेंटिलेशन स्टार्ट हो जाएगा। जैसे भी हम प्रेस करेंगे हमारा वेंटिलेशन स्टार्ट हो गया है। अब वेंटिलेशन जब हमें ऑफ़ करना होगा तो वेंटिलेशन ऑफ़ करने के लिए यहाँ जैसे ही प्रेस करेंगे हमारा स्टॉप वेंटिलेशन का स्विच 3 सेकंड होल्ड करना पड़ेगा। जैसे ही इसे 3 सेकंड के लिए होल्ड करेंगे हमें रिलीज की का ऑप्शन आएगा, टर्न ऑफ ऑक्सीजन स्टॉप वेंटिलेटिंग, कन्फर्म कर देंगे। ऑक्सीजन हमारे बंद करना पड़ेगा और वेंटिलेशन अब ये बंद हो चुका है। अब देखेंगे मशीन को पावर ऑफ कैसे करते हैं। मशीन को पावर ऑफ करने के लिए सेम ये पावर का स्विच जो हमने ऑन करने के लिए यूज किया है, इसे हल्का सा प्रेस करेंगे तो यहाँ पर हमारा पॉपअप आएगा, पावर ऑफ द वेंटिलेटर, टर्न ऑफ द ऑक्सीजन। पावर ऑफ कर कन्फर्म करेंगे तो हमें पावर ऑफ हो जाएगा। तो मैं इस पॉपअप को नहीं टच करूँगा तो कुछ देर में पॉपअप चला जाएगा और वेंटिलेटर ऑन नहीं होगा। ये फंक्शन इसलिए दिया गया हुआ है कि इनकेस अगर कोई पेशेंट या कोई नॉन अटेंडेंट या हमारे जो हेल्थ केयर वर्कर है उन्हीं से कभी ये पावर का बटन प्रेस हो जाएगा तभी वेंटिलेटर ऑफ़ नहीं होगा, अलार्म देगा। और आप इंटेंशनली ऑफ़ करना चाहते हैं, इंटेंशनली यानी जानबूझकर ऑफ़ करना चाह रहे हैं तभी ऑफ़ होगा, अदरवाइज ये ऑफ़ नहीं होगा। फिर हम इसे पावर बटन को प्रेस करेंगे, जैसे यहाँ पॉपअप आएगा मैं उसे कंफर्म करूँगा, मशीन शट डाउन हो जाएगा, यानी मशीन हमारा बंद हो गया। फिर हम मशीन को ऑन कर लेंगे। अभी हम बाकी चीज़ें देखेंगे। ये मशीन ऑन होने के साथ यहाँ ये ब्लिंक होगा, ये यहाँ बताता है जो पावर ऑन है मशीन का, तो यहाँ ये LED ग्लो होने लगेगा जब भी पावर ऑन रहेगा। ये अपना फुल्ली टच TFT स्क्रीन है, ये सारा टच पैनल्स के साथ आता है। ये टच जहाँ भी टच करेंगे फुल्ली टच स्क्रीन, इसमें कोई ऐसा नॉब या की वगैरह नहीं दिए गए हैं। जब भी हम इसको एक्सेस करेंगे टच की तरह ही एक्सेस करेंगे।
इसके अलावा आप देख सकते हैं इसके अलावा जो हमारा ये बैग आता है, उस बैग में आप देख सकते हैं जो सिंगल आर्म कनेक्शन के लिए और सिंगल आर्म फ्लो सेंसर कनेक्शन के लिए भी हमारे पास ये अटैचमेंट्स दिया गया हुआ है। चूँकि हम लोग अभी डबल सर्किट यूज कर रहे हैं, इसलिए हम लोग को यूज नहीं कर पा रहे हैं। अदरवाइज अगर सिंगल सर्किट भी यूज करना चाहेंगे तो इस कनेक्टर को लगा के हम इस मशीन को सिंगल सर्किट के तौर पे भी यूज कर सकते हैं, जैसे कि हम लोग पाइप चिपअप में करते हैं। थैंक यू।